नमस्कार, वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। देश की सबसे बड़ी सरकारी बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ब्याज दरों में बदलाव किया है। SBI ने फिक्स्ड डिपॉजिट पर मिलने वाले ब्याज दरों में बदलाव किया है। बैंक ने फिक्स्ड डिपॉजिट की ब्याज दरों में बदलाव किया है। फिक्स्ड डिपॉजिट की नई ब्याज दरें 10 सितंबर से ही लागू हो गई है। इससे पहले बैंक ने 27 मई को फिक्स्ड डिपॉजिट की ब्याज दरें घटाई थी। वहीं आपको बता दें कि सरकारी बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने फिक्स्ड डिपॉजिट की ब्याज दरें घटा दी है। बैंक ने अलग अलग टाइम पीरियड्स के लिए किए गए FD की ब्याज दरों में बदलाव किया है। SBI ने 2 करोड़ रुपए से कम की रिटेल डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट पर ब्याज दरों को 0.20% घटा दिया है। बैंक ने 1 से 2 साल के लिए की गई FD की ब्याज दरों को 0.02% की कटौती की है। दरअसल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने 1 से 2 साल के लिए FD की ब्याज दर को घटाकर 4.90% कर दिया। आपको बता दें कि इससे पहले इस अवधि के लिए किए गए FD पर 5.10% ब्याज मिल रहा था। वहीं बैंक ने 7 दिन से लेकर 45 दिन की मैच्योरिटी वाले FD पर ब्याज दर घटाकर 2.9% कर दिया। वहीं 46 दिन से 189 दिन की मैच्योरिटी वाले FD के लिए ब्याज दर को घटाकर 3.9% कर दिया है, जबकि 180 दिन से 1 साल के लिए FD पर अब 4.4% ब्याज मिलेगी। वहीं 1 से 2 साल के लिए अब 4.9% ब्याज मिलेगा, जबकि 2 से 3 साल के लिए 5.1, तो वहीं 3 से 5 साल के लिए 5.3% ब्याज मिलेगा। वहीं 5 से 10 साल के लिए 5.4% ब्याज मिलेगा। मालूम हो कि बैंक ने सीनियर सिटीजन के लिए FD प्रोडक्ट SBI वी केयर डिपॉजिट को लॉन्च किया था। इसमें सीनियर सिटीजन को 5 साल या उससे ज्यादा की अवधि के लिए रिटेल टर्म डिपॉजिट पर 30 आधार अंकों का अतिरिक्त प्रीमियम मिलता है। अब SBI वी केयर जमा योजना 31 दिसंबर 2020 तक जारी रहेगी। पहले इस योजना की आखिरी तारीख 30 सितंबर 2020 थी। इससे सीनियर सिटीजन्स को फायदा होगा। सीनियर सिटीजन के लिए FD की ब्याज दरें कुछ इस तरह है। SBI ने 7 से 45 दिनों के FD पर वरिष्ठ नागरिकों को 3.4%, वहीं 46 से 189 दिन के लिए 4.40%, 180 से 210 दिनों के लिए 4.90%, 211 दिनों से 1 साल के लिए 4.90%, 1 से 2 साल के लिए 5.40%, 2 से 3 साल के लिए 5.60%, 3 से 5 साल के लिए 5.80% और 5 से 10 सालों के लिए 6.20% की ब्याज दर तय की है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ।